कभी सोचा है कि विदेशों में तो ट्रैक साइलेंट रहते हैं, वहीं इंडियन रेलवे के ट्रैक से इतनी खटखट की आवाज क्यों आती है? आइए जानते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आप भी ट्रेन लवर हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना। दरअसल हमारे ट्रैक्स के बीच थर्मल एक्सपेंशन के लिए गैप छोड़े जाते हैं और जब इनसे ट्रेन गुजरती है तो आवाज होती है। वहीं विदेशों में कंटिन्यूअस वेल्डेड ट्रैक का इस्तेमाल होता है जिनमें गैप नहीं होते हैं, और थर्मल एक्सपेंशन को मैनेज करने के लिए स्विच एक्सपेंशन जॉइंट का यूज किया जाता है जिससे ट्रेन स्मूथ और साइलेंट चलती है।